यहाँ पर रिसीवर का यूज किया है, क्योंकि हम लोग सिर्फ इसी का यूज करके इस पूरे डिवाइस को बनाने वाले हैं। और इसकी जो भी वायरिंग है वो पूरी इस वीडियो में दिखाई गई है, तो वीडियो को कहीं से भी स्किप मत करना। ध्यान रखना कि जिस तरीके से मैंने यहाँ पर किया है इसी तरीके से आपको भी कनेक्शन करने हैं। और तीसरे वाले लेग पे मैंने बजर को लगाया, और अब जहाँ पे हमने बजर को लगाया उसी सेम लेग पे हम लोग यहाँ पर एक सबमर्सिबल पंप को भी लगाएंगे, क्योंकि हम लोग बना रहे हैं एक फायर अलार्म सिस्टम जो ऑटोमेटिकली आग लगने पे अलर्ट तो करेगा। मैंने सोचा क्यों ना किसी चीज को जला करके भी एक बार सामने रख दिया जाए, तब एग्जैक्टली पता चल पाएगा कि ये किस तरीके से वर्क करता है। तो अब रिजल्ट आपके सामने है। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर देना, चैनल बनाए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।